दोस्तों, मेरा फ़ैन काफ़ी दिनों से वाइब्रेशन कर रहा है और उसके अंदर साउंड क्रिएशन बहुत ज़्यादा आ रहा है। आप देख सकते हैं कि कितना साउंड क्रिएट कर रहा है ये फ़ैन। तो आज मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसे हम इस साउंड की प्रॉब्लम को जो है सॉल्व कर सकते हैं। एक्चुअली साउंड होने का जो मेन कारण होता है बेयरिंग का कटना होता है किसी भी फ़ैन के अंदर। अगर बेयरिंग के अंदर प्ले आ जाता है और ये कट जाता है तो ये जो है जनरली जो है साउंड क्रिएट करता है। इसके अलावा और जो साउंड क्रिएट करने के रीज़न हो सकते हैं वो हो सकता है कि आपका ब्लेड के जो स्क्रू हैं वो लूज हैं, तो उसे आप टाइट कर दीजिए। फैन मोटर और जो शाफ्ट के बोल्ट नट के साथ में असेंबली होती है वो लूज हो सकती है, तो उसको प्रॉपरली टाइट कर दीजिए, उसको इंश्योर कर लीजिए। दूसरा क्या होता है कि ऊपर जो टॉप क्लैंप जहाँ से फैन जो है सीलिंग के साथ में अटैच रहता है, उसकी रबड़ भी कट सकती है, डैमेज हो सकती है। अगर वो कट गया है तब भी वो साउंड क्रिएट करता है। मोटर कवर के जो प्लास्टिक कप्स होते हैं उसके नट लूज हो सकते हैं, स्क्रू लूज हो सकते हैं, उसे टाइट कर दीजिएगा। इसके बाद में आपका फैन अगर अनबैलेंस है तब भी वो साउंड क्रिएट करेगा। और जैसे मैंने बताया कि बेरिंग फॉल्ट है, अगर बेरिंग के अंदर प्ले है तब भी जो है सीलिंग फैन आपका साउंड करता है। तो मेरे फ़ैन के अंदर जो फॉल्टी बेयरिंग थी उसको मैंने चेंज कर दिया है, और चेंज करने के बाद में अब मेरा जो प्ले था बेयरिंग का वो रेक्टिफाई हो गया है, इसको जो है रिमूव हो गया है। अब प्रॉपर जो है बेयरिंग है, देयर इज ए नो प्ले। तो इसको अब मैं जो है फिट कर देंगे और इसको चेक कर लेते हैं। इसके अंदर ऑयलिंग भी कर देते हैं, ग्रीसिंग वगैरह करके पूरा करके इसको रेडी कर लेंगे। और अब हम इसके कंडेंसर की फिटमेंट इसके साथ करेंगे। तो कंडेंसर के अंदर जो दो वायर होते हैं उसके एक वायर को फैन की मोटर की वाइंडिंग है उसके साथ अटैच करते हैं, दूसरे को हम दूसरे वाइंडिंग के साथ में अटैच कर देते हैं। जैसे मैं आपको दिखा रहा हूँ, आप वीडियो में देख सकते हैं कि किस तरीके से हम इसकी वायरिंग करते हैं कंडेंसर और फैन की मोटर को। आप इसको फॉलो ज़रूर करिएगा स्टेप, क्योंकि ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। लोग बाग इसके अंदर कंफ्यूज हो जाते हैं कि कंडेंसर को कैसे फैन की मोटर के साथ में वाइंडिंग के साथ में अटैच करें। तो ये जो है आप अगर डिसमेंटल कर रहे हैं अपने फ़ैन को तो सबसे अच्छा है कि आप उसका एक फ़ोटोग्राफ ले लीजिए, एक इमेज ले लीजिएगा, जिससे कि आप जब उसको असेंबली करेंगे तो आपको पता होगा कि मुझे कौन सा वायर कहाँ अटैच करना है। और एक वायर जो है जहां हम पावर देंगे वो खाली छोड़ देंगे। आप देखेंगे दो वायर हैं, दो कनेक्टर, जहां से जो मेन सप्लाई आएगी आपकी, इन दोनों पे आकर के अटैच कर देंगे। इसको हम फैन के साथ वहां सीलिंग के साथ में अटैच कर देंगे। तो अब ये मैंने जो है बेरिंग चेंज कर दिया है इसका, और मेरी जो है साउंड की जो प्रॉब्लम थी, नॉइज़ की प्रॉब्लम है, वो बिल्कुल टोटली फिनिश हो चुकी है, बिल्कुल ठीक हो चुका है। और मेरे फ़ैन के आरपीएम भी बहुत अच्छे हो गए हैं, बढ़ गए हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसको लाइक एंड गिव योर कमेंट्स एंड सब्सक्राइब दिस चैनल। थैंक्स यू।